हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं समीर और आज हम करेंगे मोटो सी प्लस की अनबॉक्सिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। यह है मेरा मोटो सी प्लस, आप देख सकते हैं। और इसके बैक में है कुछ फीचर्स ऑफ मोटोरोला सी प्लस। These are the features of Motorola C Plus: 4000 mAh battery, 1.3 GHz processor, बैटरी लो लाइट सेल्फीज, एंड्रॉयड 7.0 नोवेट। और आपको इसमें 3 कलर्स मिलेंगे फ्रेंड्स, गोल्डन, ब्लैक और सिल्वर। तो फ्रेंड्स चलिए इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है मेरा मोटो सी प्लस, देख सकते हैं। इसके बारे में नाइस लुकिंग। तो चलिए इस साइड में रखते हैं फ्रेंड्स। और हमें इसमें मिलता है हेलो मोटो। ये चार्जर, सकते हैं फ्रेंड्स। और ये केबल्स, और ये जनरल हैंड्स फ्रीज। और ये देखिए फ्रेंड्स, मोटोरोला की बैटरी C60। तो फ्रेंड्स चलिए इसे शुरू करते हैं। उसके बाद कैसे बंद रखते हैं अभी, और इसे शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो ये है फ्रेंड्स, हम डालेंगे इसमें बैटरी। और ये देखिए फ्रेंड्स, मोटोरोला का। अब हम इसको ऐसे निकाल देते हैं फ्रेंड्स। Hello Moto. So friends, it good look. तो फ्रेंड्स ये रहा मेरा मोटो सी प्लस। चलिए साफ करते हैं। Android 40। settings, about phones,
फ्रेंड्स, दिस इज सिस्टम अपडेट। तो ये मेरा सिस्टम अपडेट है, ये है नोगेट 7.0। तो ये था मेरा मोटो C प्लस का अनबॉक्सिंग वीडियो। तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए और एक अच्छा अनबॉक्सिंग का वीडियो लाने वाला हूँ, वो आपको बहुत पसंद आएगा फ्रेंड्स। तो चलिए उसमें मिलते हैं। सो लेट्स बाय।